कौवा और तोता कौवा, कौवा बोला काऊ काऊ, तोता बोला काऊ काऊ। दोनों बैठे एक डाल पर बातें करे सुबह सुबह प्यार। तोता बोला खा लो फल, कौवा बोला चलो कर। तोते ने गाया मीठा गीत, कौवे ने मारी जोर की सीट पे ढिला और पता गिरा। कौवा बोला चलो भला, तोते ने हंसकर बात पढ़ाई, कौवे ने फिर उड़ान लगाई। दोनों में है दोस्ती प्यारी, ना लड़ाई ना तकरारी। कभी काऊ कभी ताऊ सुनाई दे।